welcome back to all of you. See, yesterday we have finished the course book revision. Okay, so today we will see the grammar portions. Okay, so let's start with the sentences. Okay, so please open your page number 1. We will start from the chapter 1, the sentences. Okay, so we will see what is in sentences, what is the meaning of, what is the definition of the sentences. Okay, see, a sentence is a group of words that makes complete sense. तो क्या बोला है कि sentence ऐसा एक वाक्य words का group. Okay, group of words मतलब ऐसा नहीं है कि words में जैसे book, only book, but book और उसके साथ two, more than two words. Okay, so a sentence is a group of words that's make complete sense. अब see, I will give you example. See, Mohan is a dancer. Okay? See, Mohan is a dancer. मतलब Mohan क्या है? एक dancer है. है ना? Mohan क्या है? Dancer है. मतलब वो नृत्यकार है. तो हम जैसे बोलेंगे कि Mohan, वो क्या बोला है कि sentence. See, this is a sentence. Okay? और the sentence is a make a sense. Make a sense कैसे बोलेंगे? Because this sentence have a meaning कि Mohan एक dancer है. If अगर सिर्फ only I have write down only Mohan is, Mohan है, but क्या है? Doctor है, मतलब Mohan is going to market है, मतलब क्या है Mohan? मतलब what he do, where he go, मतलब वो लिखना है. Okay, so Mohan is a dancer. Then we complete the sentence to help of the words. मतलब जो sentence है हम क्या कर रहे हैं, उसको complete कर रहे हैं help लेके, किसके help of the words, मतलब शब्द का, शब्द के मदद लेकर हम जो वाक्य लिखते हैं और उसमें कोई तो भी sense होना चाहिए. अब Mohan में क्या है कि Mohan एक dancer है, so it is a complete sentence. समझ में आ गया आपको? तो ऐसा एक वाक्य जैसे हम बोलेंगे कि I, मैं, what you, so I go to the school, I went to the market, I am a singer, I am a student. When we complete the sentence with the meaningful, make a sense, so it is a complete sentence. If अगर मैं सिर्फ बोलूँगी कि I am, you are, it is only बोलेंगे कि it is not incomplete. Okay, समझ में? तो ये sentence है. तो हम क्या करते हैं वाक्य में, we are join, we are collect so many words, मतलब बहुत सारे words के क्या होते हैं group, और that is a make of sense, उसमें sense रहता है. See, the words in sentences should be said or written in a particular order to make a sense. ऐसे कोई शब्द है, ये जैसे शब्द है, is हो गया, dancer हो गया, Mohan is a subject, noun, okay? तो ऐसे ये है, वो should be written, लिखने का इट्स अ पर्टिकुलर ऑर्डर में, पर्टिकुलर ऑर्डर से लिखा है कि Mohan इज अ डांसर. ओके, सी, रीड द वर्ड्स गिवन बिलो. सी, वी कैन सी द कैट अंडर द टेबल. कैट किसके नीचे है? एक टेबल के नीचे बैठी है. द कैट सैट अंडर द टेबल, मतलब वो बैठी है ना, क्लियर? ठीक है, बैठी थी. सी, अंडर कैट द इज द, मतलब वहां पे दिया है कि रीड द वर्ड्स गिवन बिलो. क्या दिया है हमें? अंडर कैट टेबल द इज द. सी, द सेंटेंस इज उल्टा पुल्टा. सी, डू दीज वर्ड्स मेक अ सेंस. ये जो उन्होंने वर्ड दिए इसमें मेक अ सेंस है क्या? नहीं है, बिकॉज दीज सेंटेंस इज अ उल्टा पुल्टा, मतलब इट्स अ इनकरेक्ट है. वी हैव टू रीअरेंज दीज वर्ड्स, we have to rearrange the sentences. हमको जो उल्टा पुल्टा यहाँ पे दिया है कि under cat, table, the is, the, there is no make sense, क्योंकि वो मतलब अलग दिया है वहाँ पे. When we have to write the answer, we have to rearrange the words. Okay? See, no, they do not make a sense. नहीं, वहाँ पे कोई भी सेंस नहीं. I told you. Now read the same words, arrange is another order. The cat is under the table. The cat मतलब under the table. अभी क्या है, हमने जो उल्टा था उसका सीधा कर लिया है, मतलब rearrange the words किया है. वहां पे क्या दिए थे? Words दिए
दिए थे, जो उन्होंने जो वर्ड्स दिए थे, देर इज अ उल्टा पुल्टा, बट उल्टा पुल्टा होने के कारण देर इज अ नो सेंस, है ना। जैसे हम बोलेंगे कि अ डांसर इज मोहन, सी अब जैसे ये है, ये करेक्ट है, ओके, इट्स अ मेक अ सेंस, बट ऐसा रहेगा कि इज डांसर, डांसर मोहन, मोहन अ, सी देर इज अ उल्टा पुल्टा, देर इज अ नो रीअरेंज, इट्स अ नो मेक सेंस, बट व्हेन वी रीअरेंज री वर्ड into the convert into the sentence, हम लिखेंगे मोहन इज अ डांसर। सेम लाइक दिस, सेम लाइक वाइज, अंडर कैट टेबल इज द, सो व्हेन वी राइट द आंसर, व्हेन वी रिकरेक्ट, व्हेन वी रीअरेंज द सेंटेंस द वर्ड, सो कैट इज अंडर द टेबल। अंडरस्टूड स्टूडेंट? सो इसी प्रकार से यू हैव टू रीअरेंज द वर्ड्स, ओके ओके। सी नेक्स्ट, नाउ दिस वर्ड्स मेक कंप्लीट सेंस, इट इज कॉल्ड अ सेंटेंस। तो इसको ही जो हम जो वर्ड्स मेक सेंस नहीं रहता है, व्हेन वी रीअरेंज द वर्ड उसमें से कोई सेंस निकलता है, सो उसी को वी आर कॉल्ड द सेंटेंसेस। सी स्टूडेंट्स, इफ यू विल आस्क इन योर एग्जाम, यू हैव टू डू द करेक्टली, ओके, सो दैट टाइम यू डोंट मिस अंडरस्टैंड, यू डोंट बी कंफ्यूज अबाउट द सेंटेंसेस। इफ दे विल आस्क, प्लीज रीअरेंज द वर्ड्स इन टू द सेंटेंसेस, है ना। वहां पे भी उल्टा पुल्टा अगर दिया रहेगा आपके एग्जाम में, सो यू हैव टू रीअरेंज एंड रीवर्ड, ओके। और देखो कि इफ दीज आंसर विल मेक अ सेंस, यू हैव टू राइट द आंसर्स। समझ में आ रहा है आपको कि अगर आपके एग्जाम में ऐसे कोई क्वेश्चंस पूछते हैं तो आपको करेक्ट करना है। समझ में आ गया? चलो अभी क्या है, देयर आर थ्री इंपॉर्टेंट थिंग्स अबाउट द सेंटेंस। वी सी नाउ दे हैव गिवन अस, उन्होंने हमको दिया है कि थ्री इंपॉर्टेंट थिंग्स, मतलब तीन महत्व, मतलब बहुत ही जरूरी चीजें कौन सी हैं वो हम देखेंगे। द वर्ड्स इन अ सेंटेंसेस आर प्लेस्ड इन अ प्रॉपर ऑर्डर टू कन्वे कंप्लीट द सेंस। क्या बोला है, जो वर्ड्स है सेंटेंस के, जैसे ये वर्ड्स दिए हैं, इज द आंसर, मोहन इज, दिस, दीज आर वर्ड्स, ओके। सो ये जो वर्ड्स है ये क्या है, प्रॉपरली ऑर्डर में हमको लिखना है कंप्लीट सेंस में, कोई बोला है, ये बस तुम ध्यान में रखो। व्हाइल यू हैव टू चेंज द उल्टा पलटा इन टू द करेक्ट वर्ड्स, जैसे ये क्या बोला है यहाँ पे, अगर हम सेंटेंस को प्रॉपर वे में लिखते हैं तो वही सेंटेंस कहलाएगा। जैसे वो दिया है, ये प्रॉपर वे में लिखे, इज अ डांसर मोहन इज, हम क्या लिखा, हमने क्या लिखा है, मोहन इज अ डांसर, तो वी हैव टू रीअरेंज द वर्ड्स इन अ प्रॉपर वे, प्रॉपर मेक अ सेंस। सेकेंड, अ सेंटेंस ऑलवेज बिगिन विद अ कैपिटल लेटर, डोंट फॉरगेट इट। आई हैव कंटिन्यूसली टेल यू दैट व्हेन यू विल स्टार्ट योर आंसर, व्हेनेवर, वेयर, व्हेनेवर, जब भी आप अपना कोई भी आंसर स्टार्ट करते हो, यू शुड बी राइट द फर्स्ट लेटर इन टू द कैपिटल लेटर। सी जब मैंने आंसर लिखा तो मेरा जो एन है इट शुड बी ना कैपिटल लेटर, ओके। तो आपको नेम होगा, कोई प्लेस होगा, किसी सिटी का नाम दिया होगा, तो यू हैव टू राइट डाउन इन अ कैपिटल लेटर। सो प्लीज डोंट फॉरगेट, यू हैव टू ऑलवेज रिमेम्बर। सो ये सेकंड थिंग है कि जब भी आप कोई भी आंसर की शुरुआत करते हो तो आपको जो फर्स्ट लेटर है, फर्स्ट वर्ड है, फर्स्ट लेटर ही बोलेंगे उसको, आपको किस में लिखना है, कैपिटल लेटर में लिखना है, ओके। उसके बाद ये दो हो गए, एंड व्हाट इज द थर्ड वन, अ सेंटेंस यूजुअली हैज अ फुल स्टॉप, अ सेंटेंस हैज अ यूजुअली फुल। थर्ड वाला इंपॉर्टेंट क्या है कि जो भी हम सेंटेंस लिखेंगे, यू डू नॉट फॉरगेट टू lastly you should put a full stop like this। हमने क्या लिखा है, मोहन इज द आंसर एंड आई पुट अ फुल स्टॉप देयर, ओके। सो
have to remember as always. See, then if a sentence tells or states some things, it the end of with the full stop. वो बोला है कि जब अगर हम किसी को कुछ बोलते हैं या कुछ लिखते हैं तो obviously last में हम क्या करते हैं, full stop देते ही है. जैसे लिखा है यहाँ पे, संजय has a sister whose name is गीता. संजय को एक बहन है, उसका नाम गीता है, और आफ्टर गीता दे पुट द फुल स्टॉप. देन एन ओल्ड मैन वॉज वॉकिंग विद हिज स्टिक. जो भी जो बूढ़ा एक आदमी है वो अपनी स्टिक से, मतलब जो काठी रहती है, वो लेके चल रहा है, वॉक कर रहा है. तो उस स्टिक के बाद क्या दिया वहाँ पे, फुल स्टॉप दिया है. इफ अ सेंटेंस आस्क समथिंग, अगर कोई सेंटेंस पूछता है, मतलब क्वेश्चनेबल मार्क्स है, क्वेश्चनेबल आंसर है, वो ओके क्वेश्चनेबल सेंटेंस है, तो इट एंड विद द क्वेश्चन मार्क्स. अगर मैं पूछूंगी हाउ आर यू, तुम कैसे हो, बिकॉज आई एम आस्किंग अ क्वेश्चन टू यू, तो ऑब्वियसली हाउ आर यू के बाद यू हैव टू पुट अ क्वेश्चन मार्क्स. अंडरस्टूड? जैसे से यहाँ पे दिया हाउ आर यू, सेम क्वेश्चन मार्क्स. वेयर डू यू लिव, तुम कहाँ रहते हो, बिकॉज आई डोंट नो वेयर डू यू लिव, सो दैट्स व्हाई आई एम आस्किंग टू यू, तो वेयर डू यू लिव. सो आफ्टर वेयर डू यू लिव के बाद You have to put a question mark. Understood? तो ऐसे करना है आपको. वो अगर simply आप sentence लिखते हो तो after that when the sentence is completed you have to put the full stop. And if there is a questionable sentence you have to put a question mark. Understood? ये दोनों चीजें आपको ध्यान में रखना है. उसके बाद देखो एक्सरसाइज है, ऑन द बेसिस ऑफ द सेंटेंसेस यू हैव टू राइट एक्सरसाइज. सी इफ इन योर एग्जाम दे विल आस्क व्हाट दे विल आस्क, मेक अ सेंटेंसेस, प्लीज यूज द कैपिटल लेटर, प्लीज गिव द क्वेश्चन मार्क, वेदर रिक्वायर्ड वेदर नीडेड, यू हैव टू डू करेक्ट. ओके, पहला दिया है माई कंट्री इज इंडिया. अगेन देर इज उल्टा पुल्टा, तो लिखो इंडिया इज माई कंट्री, एंड इंडिया का आई शुड बी इन अ कैपिटल लेटर. आफ्टर इंडिया इज माई कंट्री के बाद यू शुड पुट फुल स्टॉप. तो ये तीनों चीज़ों आपको ध्यान में रखनी है. कौन सी, जैसे वहाँ पे कोई सेंटेंस उल्टा पुल्टा दिया रहेगा, मिस अरेंज दिया रहेगा, ओके री अरेंज नहीं दिया होगा, मेक अ सेंस नहीं होगा उस सेंटेंस में, वेन यू हैव टू राइट द आंसर यू शुड पुट, वेन यू स्टार्ट द आंसर फर्स्ट लेटर आपको कैपिटल में लिखना है. आफ्टर दैट इफ यूर सेंटेंस विल बी कंप्लीटेड, सो आफ्टर कंप्लीटेड सेंटेंस यू शुड पुट अ फुल स्टॉप. ओके, तो समझ में आ गया. तो इसी तरह से आपको अपना वाक्य पूरा करना है. वहां पे दिया ही माई फ्रेंड इज, ऑब्वियसली ही इज माई फ्रेंड, एंड आफ्टर दैट ही इज माई फ्रेंड के बाद आपको फुल स्टॉप देना है. इसी प्रकार से आपके पेज नंबर 2 के पूरे 15 यू हैव टू डू. इफ यू विल नॉट कंप्लीट द एक्सरसाइजेस यू हैव टू डू राइट नाउ. ओके, बिकॉज यू विल गेट अ सेकेंड चांस टू करेक्ट योर नोटबुक्स एंड टेक्स्ट बुक्स. ओके, सो बिफोर यू कलेक्ट, बिफोर यू गिव, बिफोर यू सबमिटेड your notebook and textbook you have to complete it all these things. Okay, so next add group of words to the given groups of words to make a complete sentence. अभी वहाँ पे दिया है कि जैसे bird makes, तो bird क्या करते हैं, उनके nest बनाते हैं, घरते बनाते हैं, है ना. तो चलो मैं बताती हूँ आपको one by one, you will just check your and textbooks. Okay, so birds make their nest and has 6 legs. द डॉग इज बार्किंग, बार्किंग मीन्स कुत्ता भूंकता है. चिटियों को 6 पैर है. द ड्राइवर वॉज इंजर्ड, घायल है ड्राइवर. ओके, आप कुछ भी लिख सकते हो, जो भी आपके माइंड में हो, जो भी आपको सुटेबल वर्ड्स यू हैव टू यू कैन राइट इट. ओके, द फर्स्ट डे ऑफ वीक ऑब्वियसली इज अ मंडे. द कैट ड्रैंक द मिल्क. द टॉयलेट क्रश द प्लेन. द गुप्ता इज वर्किंग द ऑफिस. ऑल ऑफ यू will go to park, and then Sunita is a girl भी लिख सकती हो, Sunita the dancer भी लिख सकते हो, doctor भी लिख सकते हो, कुछ भी आप लिख सकते हो. उसके बाद है कि write 5 sentences about your parents, आपके parents के बारे में आपको at least you have to write it down a 5 sentences. Okay, so
इसी प्रकार से वी हैव टू कंप्लीट अवर द फर्स्ट चैप्टर द सेंटेंसेस टुमारो आई विल गिव द सेकेंड चैप्टर अ पार्ट्स ऑफ अ सेंटेंसेस इट इज अ मस्ट इम्पॉर्टेंट इन योर एग्जाम पीरियड ओके सो वी विल मीट टुमारो टिल देन यू हैव टू डू स्टडी नॉट ओनली इंग्लिश ऑल सब्जेक्ट यू हैव टू लर्न बाई हार्ट और यू हैव टू कंप्लीटेड ऑल द एक्सरसाइजेस एंड क्वेश्चन आंसर ओके सो वी विल मीट टुमारो टिल देन यू हैव टू कीप स्टडी ओके सी यू बाय बाय.